लिईलाफ कुरैश, कुरैश के मानूस करने के सबब, ईलाफिहिम रिहलतश शिताई वस्सैफ, यानी उनको जाड़े और गर्मी के सफर से मानूस करने के सबब, फल्यअबुदू रब्ब हादल बैत, लोगों को चाहिए कि उस नेमत के शुक्र में इस घर के मालिक की इबादत करें, अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ, जिसने उनको भूख में खाना खिलाया और खौफ से अमन बख्शा।